यो दोस्तों, आज बाबू भाई आया है अहमदाबाद के एक रूफटॉप से लाइव ब्लॉग करने। मौसम मस्त चल रहा है, हल्का सा ठंडा हवा भी। अरे भाई देखो, वो प्लेन नीचे जा रहा है। ओह नो, भगवान बचाए सबको। ये सब मेरी आंखों के सामने हो गया। दोस्तों बस दुआ करो सब ठीक हो जाए।